ବକ୍ସି ଜଗବନ୍ଧୁଙ୍କ ଉପରେ ଗୋଟେ ସିରିଏଲ୍କୁ ନେଇକି ପୁରା ସବୁଠି ଚର୍ଚ୍ଚା ହେଉଛି ବିଦ୍ରୋହୀ, ଯାହାର ବକ୍ସି ଜଗବନ୍ଧୁଙ୍କ ପତ୍ନୀ କ୍ୟାରେକ୍ଟର କରିଛନ୍ତି। ଆମ ସହିତ ଅଛନ୍ତି ଓଡ଼ିଆ ଝିଅ ସୁଲଗ୍ନା ପାଣିଗ୍ରାହୀ, ସିଧାସଳଖ ତାଙ୍କ ସହିତ ଆଲୋଚନା କରିବା। ମ୍ୟାଡ଼ାମ କଂଗ୍ରାଚୁଲେସନ, ବହୁତ ହିଟ୍ ଚାଲିଛି, ସବୁଆଡ଼େ ଆପଣଙ୍କୁ ପ୍ରଶଂସା ମିଳୁଛି, କ'ଣ ପ୍ରତିକ୍ରିୟା ରଖିବେ? କେତେ ମୋମେଣ୍ଟ ଆପଣଙ୍କ ପାଇଁ ଚ୍ୟାଲେଞ୍ଜ ହୋଇଥିଲା ଏବଂ କ୍ୟାରେକ୍ଟର ପ୍ଲେ କଲା ପରେ କେତେ ଖୁସି ଅଛନ୍ତି? ମୋର ସମସ୍ତଙ୍କୁ ନମସ୍କାର ସବୁଠୁ ପ୍ରଥମେ। ଆଉ ମୁଁ ଓଡ଼ିଶାରେ କେବେ ରହିନି, ତ ଯଦି ଓଡ଼ିଆରେ ଟିକେ ଭୁଲ ଭାଲ ହେଲେ ମାଫ୍ କରିଦିଅନ୍ତୁ। ଆଉ ମୁଁ ଖାଲି ଏଇଆ କହିବାକୁ ଚାହୁଁଛି କି ମୋ ପାଇଁ ଏଇଟା ବହୁତ ବହୁତ ବେଶୀ ପ୍ରାଇଡ଼୍ର ମୋମେଣ୍ଟ, କାହିଁକି ଏ ଯେଉଁ ଶୋ, ମାନେ ମୁଁ ଯେବେ ଫାର୍ଷ୍ଟ ଟାଇମ୍ ମୋତେ ଏ ଶୋ ଅଫର୍ ହେଲା, ଆଉ ମାନେ ଓଡ଼ିଶା ଉପରେ ବକ୍ସି ଜଗବନ୍ଧୁଙ୍କ ଉପରେ ଷ୍ଟୋରି ବନିଛି, ମୁଁ ସେଇଟା ଶୁଣିକି ଏତେ ବେଶୀ ଖୁସି ହେଇଗଲି ଆଉ ଭାବିଲି କି ଆଇ ହାଭ୍ ଟୁ ଡୁ ଦିସ୍ ଶୋ, ଏନି ହାଉ ଆଇ ହାଭ୍ ଟୁ ଡୁ ଦିସ୍ ଶୋ। ତ ମୁଁ ପୁରା ମାନେ ମୋ ପାଇଁ ବହୁତ, ମୁଁ 10 ଇୟର୍ସ ପରେ ଟେଲିଭିଜନ କରିଥିଲି ଆଣ୍ଡ ଦ ଓନ୍ଲି ରିଜନ୍ ୱାଜ୍ କି ଆମ ଓଡ଼ିଶାର କାହାଣୀ, ତ ଦ୍ୟାଟ୍ ୱାଜ୍ ଦ ମେନ୍ ରିଜନ୍ ଫର୍ ମି। କେବେ ଓଡ଼ିଶାରେ ରହିନି, ଆଇ ହାଭ୍ ନେଭର୍ ଲିଭ୍ଡ ଇନ୍ ଓଡ଼ିଶା, ବଟ୍ ଓଡ଼ିଶା ହାଜ୍ ଅଲୱେଜ୍ ଲିଭ୍ଡ ଇନ୍ ମାଇ ହାର୍ଟ। ମୋର ଜନ୍ମ ଓଡ଼ିଶାରେ ହେଇଥିଲା ବରହମପୁରରେ, ତ ସମର୍ ହଲିଡେଜ୍ ଦ ବେଷ୍ଟ ଟାଇମ୍ ଅଫ୍ ୟୋର୍ ଲାଇଫ୍ ଫର୍ ଇନ୍ ଓଡ଼ିଶା, ତ ଓଡ଼ିଶା ଇଜ୍ ଭେରି ସ୍ପେଶାଲ୍ ଫର୍ ମି। ଆଉ ଏ ଅପରଚ୍ୟୁନିଟି ମିଳିଲା ସେଇଟା ପାଇଁ ମୁଁ ବହୁତ ଖୁସି। ଅନେକ କ୍ୟାରେକ୍ଟର ଆପଣ ପ୍ଲେ କରିଛନ୍ତି, କିନ୍ତୁ ଗୋଟେ ଯେଉଁ ଆମର କୁହାଯାଏ ଦେଶାତ୍ମବୋଧକ ଚିନ୍ତାଧାରାର ଯେତେବେଳେ ପ୍ଲେ ହେଲା ଏବଂ ଫାର୍ଷ୍ଟ ଟାଇମ୍ ଗୋଟେ ମାନେ ହିନ୍ଦୀ ଚଳଚ୍ଚିତ୍ର ହେଲା ଯେଉଁଟାକି ଓଡ଼ିଶାର ଆଉ କୌଣସି କ୍ୟାରେକ୍ଟରକୁ ନେଇକି ହେଇନି, ଅନେକ କ୍ୟାରେକ୍ଟର ଆମର ଅଛନ୍ତି ବାଜିରାଉତରୁ ଆରମ୍ଭ କରି ଲକ୍ଷ୍ମଣ ନାୟକ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ, ବକ୍ସିଙ୍କ ପତ୍ନୀଙ୍କ କ୍ୟାରେକ୍ଟର କେତେ ଚ୍ୟାଲେଞ୍ଜିଂ ଥିଲା ଆପଣଙ୍କ ପାଇଁ? ବହୁତ ବେଶୀ ଚ୍ୟାଲେଞ୍ଜିଂ ଥିଲା, କାହିଁକି ଫାର୍ଷ୍ଟ ଅଫ୍ ଅଲ୍ ଷ୍ଟୋରି ମାନେ ଯେଉଁ ଟାଇମ୍ର ଷ୍ଟୋରି, ଟୁ ଇମାଜିନ୍ ହାଉ ୱିମେନ୍ ୱୁଡ୍, ୟୁ ନୋ ଦ ୱେ ଦ ଗ୍ରେସ୍ ଦେ ୱୁଡ୍ କ୍ୟାରି ଦେମ୍ ସେଲ୍ସ ୱିଥ୍, ଦ ଓନ୍ଲି ଥିଙ୍ଗ୍ ଆଇ କେପ୍ଟ ଇନ୍ ମାଇଣ୍ଡ ୱାଜ୍ କି ମୋର ଫାଦର୍ ଆର୍ମିରେ ଥିଲେ, ତ ଯେଉଁ ଆର୍ମି ୱାଇଫ୍ ଏ ରୋଲ୍ଟାକୁ ତାଙ୍କୁ ଡେଡିକେଟ୍ କରିବାକୁ ଚାହୁଁଛି। ଯୋ ଷ୍ଟ୍ରେଙ୍ଥ, ଯୋ ପଏଜ୍, ଯୋ ଗ୍ରେସ୍, ଯୋ ପ୍ରାକ୍ଟିକାଲିଟି ସାଙ୍ଗରେ ସେମାନେ ତାଙ୍କର ଲାଇଫ୍ ମାନେ ଲାଇଫ୍ ମାନେ ଇଟ୍ସ ଭେରି ଡିଫିକଲ୍ଟ ଟୁ ସେ ଗୁଡ୍ ବାଏ ଟୁ ୟୋର୍ ହଜବେଣ୍ଡ, ବଟ୍ ଦେ ଡୁ ଇଟ୍, ସୋ ଆଇ କେପ୍ ଦ୍ୟାଟ୍ ଇନ୍ ମାଇଣ୍ଡ, ସୋ ଇଟ୍ସ ମାଇ ଟ୍ରିବ୍ୟୁଟ୍ ଟୁ ଅଲ୍ ଦ ଅମେଜିଂ ଡିଫେନ୍ସ ୱାଇଫ୍ ଆଣ୍ଡ ଦ୍ୟାଟ୍ସ ହ୍ୱାଟ୍ ଆଇଭ୍ ଗ୍ରୋନ୍ ଅପ୍ ୱିଥ୍ ଆଣ୍ଡ ଓଡ଼ିଶା ତ କାହିଁକି ମୁଁ ଓଡ଼ିଶାରୁ ଥିଲି, ସେଇଟା ସବୁଠୁ ସ୍ପେଶାଲ୍ ଥିଲା ମୋ ପାଇଁ। ଦେଶର ପ୍ରଥମ ଆନ୍ଦୋଳନ ବୋଲି ବର୍ତ୍ତମାନ ଆମେ କହୁଛୁ, ପ୍ରାଉଡ଼ଲି କହିପାରୁଛୁ ପାଇକ ବିଦ୍ରୋହକୁ, କାହିଁକିନା ବହିରେ ଆମେ ସିପାହୀ ବିଦ୍ରୋହକୁ ପଢ଼ିଥିଲୁ। ଏଇ କ୍ୟାରେକ୍ଟର ଯେତେବେଳେ ଆପଣ ପ୍ଲେ କଲେ ମୁମ୍ବାଇରେ, ଯେତେବେଳେ ଆପଣ ସୁଟିଂ କରୁଥିଲେ ବା ବିଭିନ୍ନ ଜାଗାକୁ ମଧ୍ୟ ଯାଇଥିବେ, ତ କିଛି ସେମିତି ଚ୍ୟାଲେଞ୍ଜିଂ ସିଚୁଏସନ୍ ଫେସ୍ କରିଥିଲେ କି କ୍ୟାରେକ୍ଟରକୁ ନେଇକି, ଆଉ ସେ ଯେଉଁ କ୍ୟାରେକ୍ଟର ପ୍ଲେ କରିଛନ୍ତି ତା'ର ମୁମେଣ୍ଟକୁ ନେଇକି? ଏଭ୍ରି କ୍ୟାରେକ୍ଟର ଇଜ୍ ଏକ୍ସଟ୍ରିମ୍ଲି ଚ୍ୟାଲେଞ୍ଜିଂ, ଆଉ ଏ ମାନେ ଏ ଶୋରେ ଡାଇଲଗ୍ସ ଏତେ ବଢ଼ିଆ ଥିଲା, ମାନେ ବ୍ୟୁଟିଫୁଲ୍ ଡାଇଲଗ୍ସ, ତ ସେ ଡାଇଲଗ୍ସ ଡାଇଲଗ୍ ଡେଲିଭରି ଏକଦମ୍ ପରଫେକ୍ଟ ହେବା ବହୁତ ବେଶୀ ଜରୁରୀ ଥିଲା, କି ଡାଇଲଗ୍ ମାନେ ଯେଉଁ ରାଇଟର କହିବାକୁ ଚାହୁଁଛନ୍ତି ସେଇଟା ମୁଁ କହିପାରିବି ମାନେ ଥ୍ରୁ ମାଇ ପରଫର୍ମାନ୍ସ, ତ ସେଇଟା ବହୁତ ଚ୍ୟାଲେଞ୍ଜିଂ ଥିଲା। ଦ ରୋଲ୍ ୱାଜ୍ ଏକ୍ସଟ୍ରିମ୍ଲି ଚ୍ୟାଲେଞ୍ଜିଂ, କାହିଁକି ଦ ୱାଜ୍ ଅ ଭେରି ଥିନ୍ ଲାଇନ୍ କି ମାନେ ଏଭ୍ରି ସିନ୍, ଇଭେନ୍ ଇଫ୍ ଆଇ ଏମ୍ ସିଙ୍ଗ ଜଷ୍ଟ, ଯଦି ମୁଁ ଖାଲି ଗୋଟେ ୱାର୍ଡ କହୁଛି ତା ପଛରେ ବହୁତ ମିନିଂ ଅଛି, ତ ଟୁ ଗେଟ୍ ଦ୍ୟାଟ୍ ମିନିଂ ଆଉଟ୍ ୱାଜ୍ ଭେରି ଚ୍ୟାଲେଞ୍ଜିଂ। ଆଣ୍ଡ ଆଇ ଥିଙ୍କ ମୋତେ ସବୁଠୁ ବେଶୀ ଯେଉଁ କଥାଟା ମୋତେ ଭଲ ଲାଗୁଛି ଆଉ ମନେ ପଡ଼ୁଛି ଏଇଟା, କି ଯେଉଁଦିନ ମୁଁ ସେଟ୍ରେ ଏଣ୍ଟର୍ କଲି ଆଉ ମୁଁ ଦେଖିଲି ଗୋଟେ ବ୍ୟୁଟିଫୁଲ୍ ଜଗନ୍ନାଥଙ୍କର ଷ୍ଟାଚ୍ୟୁ, ସେଇଟା ଦେଖି ମାନେ ୟୁ ଫିଲ୍ ସୋ ପ୍ରାଉଡ଼୍ କି ଗୋଟେ ନ୍ୟାସନାଲ୍ ଲେଭେଲ୍ରେ ମାନେ ଆମେ, ଆପଣ ସମସ୍ତେ ଦେଖିଥିବେ ଟିଭିରେ ଜଗନ୍ନାଥ, ଜୟ ଜଗନ୍ନାଥ ଆମେ କହୁଛୁ, ତ ବହୁତ ବେଶୀ ପ୍ରାଉଡ଼୍ ଫିଲ୍ ହେଲା। ଆଉ ଆଉ ବାକି ଆକ୍ଟର୍ସ ଓଡ଼ିଶାର ନଥିଲେ ତ ମୁଁ ତାଙ୍କୁ ସବୁବେଳେ କହୁଥିଲି କି ଆମ ଖାଇବା ଏତେ ବଢ଼ିଆ, ସବୁ ଏବେ ଖାଉଛନ୍ତି ଆଜି ଏଇଠି ଆସିକି ଫାଇନାଲି। ଓଡ଼ିଶାର ଏମିତି କ୍ୟାରେକ୍ଟରଙ୍କ ନାଁରେ ଆହୁରି ଚଳଚ୍ଚିତ୍ର ହଉ, ଏହା ଆପଣ ଚାହିଁବେ ନିଶ୍ଚିତ ଭାବେ, କାହିଁକିନା ଓଡ଼ିଆ ଓଡ଼ିଶାର ଏମିତି ବହୁତ ଜିନିଷ ଅଛି ଯେଉଁଟାକି ବାହାରକୁ ଆସିନି। ଆମେ ବହୁତ ଗୁଡ଼ିଏ ସ୍ୱାଧୀନତା ସଂଗ୍ରାମୀ ବିଷୟରେ ପଢ଼ୁଛୁ ହିଷ୍ଟ୍ରିରେ ଏବଂ ଦିଲ୍ଲୀ ଠାରୁ ଆରମ୍ଭ କରି ଅନେକ ଜାଗାରେ, କିନ୍ତୁ ଓଡ଼ିଆଙ୍କ ବିଷୟରେ ସେତିକି ପ୍ରଚାର ପ୍ରସାର ହେଇପାରିନି ଏପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ। ମୁଁ ସବୁବେଳେ ଏଇଟା ଫିଲ୍ କରୁଛି ଦ୍ୟାଟ୍ ଓଡ଼ିଶା ମାନେ ୱି ହାଭ୍ ସୋ ମଚ୍, ଆମର ଡ୍ୟାନ୍ସ, ଆମର କଲଚର୍, ଆମର ଖାଇବା, ସମ୍ ହାଉ ୱି ଗେଟ୍ ଓଭରଶ୍ୟାଡୋଡ୍, କେଜାଣି କାହିଁକି ମାନେ କାହିଁକି ଲୋକମାନେ ଓଡ଼ିଶା ବିଷୟରେ ଆଉ କଥା ହେଉନାହାନ୍ତି। ଆଉ ଆଇ ହୋପ୍ ୱିଥ୍ ଟାଇମ୍ସ ଚେଞ୍ଜିଂ ଏଭ୍ରିଥିଙ୍ଗ କମ୍ସ ଆଉଟ୍ ଆଣ୍ଡ ପିପୁଲ୍ ଗେଟ୍ ଟୁ ସି ହାଉ ବ୍ୟୁଟିଫୁଲ୍ ଓଡ଼ିଶା ଇଜ୍, ଇଭେନ୍ ଜିଓଗ୍ରାଫିକାଲି ମାନେ ମୁଁ ମୁମ୍ବାଇରେ ରହୁଛି ଏତେ ବର୍ଷ ହେଲାଣି ଯେ ଯେଉଁ ସମୁଦ୍ର ଆମର ଓଡ଼ିଶାର ସମୁଦ୍ର ଆଉ କେଉଁଠି ଦେଖିନି ମୁଁ, ଏତେ ବ୍ୟୁଟିଫୁଲ୍ ସମୁଦ୍ର। ଆଉ ଗୋପାଳପୁର ବିଚ୍ ତ ମୋର ଫେଭରେଟ୍ ପିଲାଦିନ। ଆପଣ ଅନେକ ଗୁଡ଼ିଏ ପ୍ଲେ କରିଛନ୍ତି, ଅନେକ ଗୁଡ଼ିଏ ନାଟକ ହଉ, ସିରିଏଲ୍ ହଉ, ଫିଲ୍ମରେ ମଧ୍ୟ କାମ କଲେଣି,
तो जितेबाला जड़े क्यारेक्टर कै तार लाइफ अनेक गुड़े तार इंपैक्ट देखा मिले किसी समय पर किसी दिन रात शुला भावती जिते बक्सी जगबंधु पत्नी रोल प्ले करते किसी मोमेंट आपंकर जोटा कि आप सेयार करेंगे जो रात शुला बेले होनस्क हो भावुवे मुझुअली जो ये क्यारेक्टर राधामणि शिखिली कि यू कैन बी सो मच मोर फॉरगिविंग एज अ ह्यूमन बीइंग कि माने ठीक अच्छे सान सान कथा उपरे कथारे माने राग्या किछि दरकार नै तो सेडा मेन जिनस मु सिखली राधामणि यू कैन बी मोर पेशेंट यू कैन बी मोर अंडरस्टैंडिंग एंड हैव लेस एक्सपेक्टेशंस फ्रॉम पीपल व्हेन यू हैव लेस एक्सपेक्टेशंस फ्रॉम पीपल यू आर ऑलवेज हैप्पियर सो आई एक्चुअली लर्नड अ लॉट फ्रॉम दिस कैरेक्टर लाइन ले कोइबा तांकर व्यक्तित्व आपन को केते प्रभावित करिछि बॉक्सिंग को कैरेक्टर तांको पत्नी को कैरेक्टर से बेलेरो मोमेंट आप को कहबे मु एडा कहबे कि मु डेफिनेटली पेशेंस मोर बढ़ी जाय छ हां एडा तो डेफिनेटली बाखा पर केते घंटा शूटिंग होतला सेते बेले मिनिमम 13 घंटा मिनिमम तो बहुत हेक्टिक टेलीविजन बहुत हेक्टिक शूटिंग हुए टेलीविजन रे सेते मु एते वर्ष रे कर नथली टेलीविजन काहेंगी बहुत बेसी हेक्टिक इट्स वेरी ट्रेनरस टू शूट 13 आवर्स आउ ब्रेक जमा भी हुए नी तो जे यंग पर्सन मते जानिया पई चाहिबी ओडिसा रे हिस्ट्री को नेकी बाहर काही चर्चा हुए नी आपण भाबु जोंदी जे कोउ जागा रे हमर कमी रही जाई छी सेटा कले हम मेडा शो कलु आ सेत पे मु करिया को चाहुतली काही मु चाहु छी कि समस्त कथा होउनु ओडिसा बिषय रे आ ओडिसा बिषय रे आउरी जानन तो सेदा मोर मेन मोटिवेशन थिला आउ मते बहुत जण मेसेज हेले करंदी कि आपण ओडिसा पई किछि करना हंदी काहेंगे तो सेतेले शो आसी नथिला तो मु सबडे कहली कि आस करबी करिन बहुत बहुत धन्यवाद मैडम आपन सुनुले मैडम सेयार करते केते घंटा से सुटिंग एवं किभली भावे लाइफ को मध्य से मोमेंट इंपैक्ट पकईची तेणु से मध्य आशा करछन्ते आगामी दिन में अनेक क्यारेक्टर को लेकिन आहरी सीरीयल हो फिल्म तैयारी होड़शा विषय में बाहर चर्चा हो निश्चित भाव आम यही अपेक्षा रखू ओडार इतिहास ओडार स्वाधीनता संग्रामी को लेकिन देश विदेश में चर्चा होम संस्कृति आम परंपरा को लेकिन आम गर्व फिल करूँ नुँ कैमेरा पर्सन आदित्य सहित अर्गस्ट हो विद्रोही चलचित्रर जे बक्सी रोल प्ले करछन्ती आम सहित अच्छा शरद मल्होत्रा सीधा सड़क सहित आलोचना करवा य चलचित्र कला बेले केते चैलेंजिंग फेस करछन्ती बर्तमान ता केते आदृति होइछि से नहीं अधिक आलोचना करवा आम सहित शरद मल्होत्रा अच्छा शरद जी चैनल को स्वागत करूँगा और आपको ढेर सारा बधाई अभी हम देख रहे थे आपका फैन फॉलोअर्स आ रहे थे आपको मिल रहे थे कितना चैलेंजिंग था वो कैरेक्टर और क्या बताएंगे पहली बात तो सबको अपन सबको मोर जोहार मैंने कोशिश की है मैं थोड़ी थोड़ी उड़िया सीखूं अच्छा। क्योंकि पहली बात तो मुझे उड़ीसा से बहुत प्यार मिला है और विद्रोही जो हमने जो शो किया जो हमारे मेकर्स थे सुब्रत जी बोधी जी धीरेन जी गाथा फिल्म्स उन्होंने पहली बार अगर मैं कहूं तो उड़ीसा के एक ऐसे वॉरियर को मतलब लेजेंड जिसे हम कहते हैं उनको पहली बार हम पैन इंडिया लेकर आए और फिर उसके बाद स्टार नेटवर्क सब ने मिलकर इतनी हिम्मत की कि बक्शी जगबंधु विद्याधर महापात्र भ्रमर राय को सबके सामने लेकर आए जो आज तक कभी पहले नहीं हुआ इंडियन टेलीविज़न पे नेशनल टेलीविज़न पे तो बहुत प्यार मिला है फैंस का व्यूअर्स का उड़ीसा से बहुत प्यार मिला है और आज हम यहाँ पर हैं दिल्ली में उड़ीसा पर्वो 2022 की इनॉग्रेशन पर तो बहुत अच्छा लग रहा है और मैं मतलब सच में मुझे बहुत अच्छा लग रहा है क्योंकि जो मेरी जर्नी रही है बख्शी जी बनने के बाद जो उनका किरदार मैंने प्ले किया उसके बाद मुझे पता नहीं कहीं ना कहीं मुझे इतना कुछ उनके बारे में सुनने को मिला जानने को मिला कि अब बख्शी जी के लिए मन में इज्जत और ज़्यादा बढ़ गई है कि उन्होंने वो सिर्फ पहले वो क्रांतिकारी नहीं थे जिन्होंने ईस्ट इंडिया कंपनी के खिलाफ उन्होंने पाइका विद्रोह किया लेकिन वो एक कमाल के इंसान थे अनुशासन संयम धैर्य के साथ उन्होंने जिस तरह जीते वो और सबको साथ लेकर चले चाहे वो पाइका हो अपने चाहे वो अपने लोग हो वो हम सबको सीखना चाहिए आई थिंक कमाल के इंसान थे जो भी मुझे कुछ पढ़ने को मिला उनके बारे में बस मैं इतना कहूँगा कि आज मुझे बहुत अच्छा लग रहा है कि उड़िया समाज यहाँ पर है उड़िया कमेटी आई है और मुझे आज मौका मिला है हाँ इतने इतने उड़िया लोग हैं और क्या कहूँ मुझे
मुझे उड़ीसा से बहुत प्यार मिला है। उनका कैरेक्टर जो था, बख्शी जी का जो कैरेक्टर था, आपका पर्सनल लाइफ की बात करें कि हर कैरेक्टर में जब कोई कैरेक्टर चला जाता है तो उनका बहुत सारे इम्पैक्ट होता है उनके शरीर में, फिजिकल में, माइंड में, ऐसे मतलब ऐसे पूछेंगे तो बख्शी जी का कैरेक्टर प्ले करने के बाद आपके ऊपर क्या असर पड़ा था? देखिए, बख्शी जी, जैसे मैंने आपसे कहा, बख्शी जी का किरदार जो है पढ़ने के बाद, जानने के बाद, मुझे कहीं ना कहीं मेरे मन में अनुशासन, जैसे कहूँ मैं, अनुशासन, धैर्य, पेशेंस, डिसिप्लिन कहीं ना कहीं ज़्यादा अब मुझे अब समझ में आने लगा है। और मैं क्या कहूँ आपसे, मतलब इतना कुछ है उनके बारे में जो मुझे पता लगा कि अब कहीं ना कहीं जो है सीना जो है वो गर्व से और चौड़ा हो जाता है। और जब पता लगता है कि अपने ही देश में, अपने ही उड़ीसा में, जब इतने महान योद्धा थे जिनके बारे में शायद हमने कभी पढ़ा नहीं था। एक एक टर्म अभी चल रहा है, अनसंग हीरो, अनसंग वॉरियर जिसे मैं, हाँ, अनसंग वॉरियर, अनसंग हीरो जो टर्म अभी चल रहा है। ऐसे बहुत सारे इंडिया में कैरेक्टर है जिसके बारे में नहीं पता बहुत लोगों को, तो ये बहुत अच्छी बात आपने कही। जिन बहुत सारे लोग हैं अनसंग वॉरियर्स, अनसंग हीरो, अनसंग लेजेंड्स, जिनके बारे में शायद लोगों को नहीं पता, टेक्स्ट बुक्स में नहीं है, कहीं पर नहीं लिखा उनके बारे में, लेकिन जिस तरह मुझे पता लगा और सुन के मुझे लगा कि क्यों नहीं लिखा इनके बारे में, इनके बारे में पता होना चाहिए सबको। अभी की जो हमारी जो करंट जनरेशन है उन्हें पता होना चाहिए कि मंगल पांडे के पहले भी हमारे इतने सारे वॉरियर्स थे जिनके बारे में लोगों को पता होना चाहिए। एंड डेफिनेटली बहुत, ये हमारा देश है, हमारे ही भारत की बात हो रही है। और जब मुझे पता लगा कि बख्शी जी बोलकर एक इतने महान योद्धा थे और उनके बारे में मुझे नहीं पता था, तो मुझे बहुत ख़राब लगा। तो उसके बाद जब मैंने उनके बारे में पता किया और पढ़ा मैंने उनके बारे में, तो मुझे कैरेक्टर प्ले करने में, मुझे अपना किरदार निभाने में डेफिनेटली मुझे बहुत सहायता मिली। उड़ीसा में और कई सारे कैरेक्टर ऐसे आपको मिलेंगे, बाजी राउत हो, लक्ष्मण नायक हो, बहुत सारे जिनके बारे में जिक्र नहीं किया गया कहीं, और हाँ तो उनके लिए अगर चांसेस फिर मिलेगा आपको तो आप प्ले करना चाहेंगे उनके? बिल्कुल, क्यों नहीं यार। उड़ीसा, जिसे मैं कहता हूँ, मतलब इज द सोल ऑफ इंडिया, और इतना रिच है हेरिटेज, आर्ट्स, कल्चर, ट्रेडिशन में, कि मुझे अगर मौका मिला डेफिनेटली यार, मैं पहली बार तो उड़ीसा जाना चाहता हूँ। अच्छा। मुझे याद है मैं कलकत्ता से हूँ, मैं बंगाल से हूँ, और उड़ीसा बिल्कुल हमारे नज़दीक है। और मैं बहुत पहले बचपन में एक बार गया था जगन्नाथ जी के दर्शन करने के, जगन्नाथ पुरी, उसके बाद मेरा जाना नहीं हुआ। तो मैं डेफिनेटली, मेरा बहुत मन है कि मैं जगन्नाथ बाबा के पास जाऊँ, उनके दर्शन करूँ और सबसे मिलूँ वहाँ पर। क्या मैसेज देना चाहेंगे आपका जो फैन फॉलोअर्स है और जो आपको देखते हैं, जानते हैं, उनको ये चीज़ देखने के लिए क्या बोलेंगे, क्या मैसेज देंगे? बस मैं ये कहूँगा कि देखिए, ये हमारे ही लोग हैं, हमारा ही देश है, कितने अनसंग लोग हैं जिनके बारे में शायद आपने सुना नहीं हो, उनके बारे में जानिए, उनके बारे में पढ़िए, उनके बारे में सुनिए। और मैं सच कह रहा हूँ, आपका सीना भी जो है वो गर्व से जो है चौड़ा हो जाएगा, आपकी छाती चौड़ी हो जाएगी, आपको कहीं ना कहीं आप बहुत ही अच्छा महसूस करेंगे, बहुत ही मैं कहूँ ना, जो एक प्राइड जो फील होता है, एक सेंस ऑफ प्राइड, वो आपको लगेगा कि हमारे देश में इतने कमाल के रत्न हैं, मैं कहूँ, जो शायद हम बाहर जाके देखते हैं, बाहर देशों में, लेकिन हमारे ही देश में इतने रत्न हैं, इतने ज्वेल्स हैं कि देखिए तो हज़ारों, मतलब लाखों हैं जिनके बारे में शायद लोगों ने सुना नहीं हो। लेकिन जैसे मैंने आपसे कहा, बख्शी जी के बारे में किसी ने हिम्मत की, गाथा फिल्म से हिम्मत की, स्टार नेटवर्क ने हिम्मत की और उन्हें पैन इंडिया लेकर आए, नेशनल लेवल पर लेकर आए, तो मैं हमेशा शुक्रगुजार रहूँगा उनका। और हमारी जो उड़िया की जो हमारे जितने भी हमारे लोग हैं वहाँ बैठे हुए, जो भी देख रहे हैं, थैंक यू सो मच, आपने बहुत प्यार दिया है मुझे, और मैं कोशिश करूँगा इस प्यार को वापस लौटाने की किसी ना किसी रूप में। थैंक यू। शरद जी आम सहित थे, शरद मल्होत्रा जी की कहते आप जो कह शैली लक्ष्य करेंगे से यही ढंग से सेठी कैरेक्टर प्ले करते निश्चित भाव समस्ते देखूँ जो आम अपरिचित हिरो रही जहाँ को लेकिन जो पाइकों को लेकिन आम गर्व करूँ मुझ अपिल करी चैनल मध्यम समस्ते सीरीयल को देखूँ ओडिशा विषय अनेक कथ प्ले कर या देखिले हुए तो आम निजे प्राउड फिल कर आहरी अनेक क्यारेक्टर अच्छा फिल्म हो बोली आम आशा रखू दाबी करूँ। नुआ दिल्ली कैमेरा पर्सन आदित्य सहित गगन अर्गस न्यूज़।